छोटे महादेव का सीन। और एक क्या लाइट और क्या लग रहा है हम लोग को। ये देखो, ये आगे भोले बाबा, ये देखो यहाँ पर विराजमान है यहाँ पर। ये देखो सर बैठो, ये देखो ये बरपेटे सर, ये बहुत अभिलाषा, ज्यादा खुशी। शुभम, विनय, ऋषि, पलाश, रिया, हमारे चौरिया सर बैठे हैं। ये देखो टंकर वहां पर, ये देखो ये आ रही रूपाली, ये संतोषी, मिलन, भाभी है हमारी, इधर देख लो, जरा शाबाश। वो देखो ये झरना गिर रहा है, मैं जूम करके बताता हूँ। ये देखो, है ना, मजा आ रहा है। ये देखा, आया ना मजा। ये देखो, और ये इधर, ये देखो, ये देखो ये छोटा महादेव, ये देखो त्रिशूल, ये देखो हमारी बुआ, ये भी आई हैं। आ रहा है मजा। अब देखो मैं और इधर से जाके बताता हूँ आपको साइड से। ये देखो जोखिम डाल रहा हूँ, जान को जोखिम में डालते हुए इधर आया हूँ मैं। ये देखो यहाँ से, ये देखो, ये देखे यहाँ से देखो ये सीन ऊपर का। हाँ ये देखो, देखे, ये देखो सब नीचे जा रहे हैं हम। तो ये देखो मेरे जस्ट नीचे कितनी खाई है बहुत खाई है भाई।